five-time consecutively five-time Filmfare Award winner Padma Shri Kumar Sanu. Aye. Hi, namaste. Hi. Namaste. Namaste. Kumar ji. Jagdish. Kumar ji, aapko dekhkar mujhe wo gaana yaad aa raha hai. एक दिन आप यू हमको मिल जाएंगे मैंने सोचा ना था. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हियर एंड बीइंग अ पार्ट ऑफ खुशियों का मैराथन ऑन 92.7 बिग एफएम. बिग बिग राउंड ऑफ अप्लॉज टू कुमार सानू. थैंक यू. और आप यहां पर अकेले नहीं हैं, आपके साथ आपकी बेटी आई है. यस, शैनन. एंड आई वुड लाइक यू टू डू द ऑनर्स टू इंट्रोड्यूस हर. अरे ये पिया. So, see you, Shannon. Shannon, congratulations. I have heard you've come up with an incredible album called Perpetual in America, right? Yeah. Yeah, which was launched recently? Yeah, it was. Oh, great. And usse pehle aapne kuch singles bhi kiye the. You've done some singles. Tell me about, firstly, about how your career started and how you decided to follow your father's footsteps as a singer. To be honest, it was never a career, because I always wanted to start off with dancing since... That was the first thing that I learned, so yeah. I was into theater. Oh, really? Yeah. Wow. So that was like something that I was really passionate about, and music was always a hobby. But at the age of 12, I just wrote like a couple of lyrics. Wow. And my sister, she helped me with them as well. And you know, at one point, my dad heard it and he found it really, really good. Yeah. And so he was like, you know what, you know. Your voice is amazing and I think this song should be discovered. Wow. And I guess that's how my career actually started. It was never, you know, pre-planned. It was just like, okay, you know, go with the flow kind of stuff. So you sing in English mostly, right? Yeah, I do. Okay. Aapne socha tha kabhi aapke achhe kadam pe chalegi? Dekhiye, actually, kya hai ki humne hamesha se ye dekha ki स्टार हो या कोई सिंगर हो या सबके बच्चे उसके पेरेंट्स के नक्श कदम पर चलते हैं. तो मैंने कभी ये नहीं चाहा कि ये मेरे नाम लेके कुछ करे. अच्छा. तो मेरा ये थिंकिंग था कि ये खुद क्या कर सकते हैं. दैट आई वांट टू सी. एंड वो मैं देखना चाह रहा था. और ये लोगों को पहले मैंने रिकॉग्निशन जो है पहले मैंने बताया कि यू कैन सी. You are a good singer. You can sing. So then she started. Wow. के उसको confidence दिया कि you can sing because your voice is so nice and you have powerful voice. तो after that के वो कोशिश किया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि कुमार सानू का नाम लेके Bollywood में तो कुछ कर सकते हो. हाँ. थोड़ा बहुत कर सकते हो हमारे अच्छा लेके. हाँ. लेकिन in Hollywood. Okay. वहाँ मुझे कोई नहीं जानता. वहाँ हिंदी गाना बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं. सो अगर वहाँ पे कुछ किया इसका मतलब तुम्हारे में वो दम है. बिल्कुल. आज वो करीब मैं बोलता हूँ आपको करीब 12-13 वीडियोस इसका आ गया. आप तो देखे होंगे सो मेनी सॉन्ग्स. एंड बहुत बड़े बड़े लोगों का कमेंट आ गया इसके ऊपर. क्या पावरफुल सिंगर. अभी रिकॉर्ड लेवल्स के साथ हुई ट्राइंग जो मार्च लेटेस्ट परपेचुअल रिलीज हुआ एक महीना पहले. आज उसका मिलियंस एंड मिलियंस व्यूअर्स. सो हु आर योर म्यूजिक आइडल्स बिसाइड्स योर डैड ऑफ कोर्स. बिसाइड्स माय डैड ऑफ कोर्स इट बी व्हिटनी ह्यूस्टन, मैरिया कैरी, एडेल, एरिना ग्रांडे एंड ब्रूनो मार्स. एंड एनीबॉडी इन बॉलीवुड दैट यू हैव एडमायर्ड ओवर द इयर्स. I know it's difficult because you've grown up in a completely different environment, but even there must be somebody. I think the two legendary singers, Lata Ji and Asha Ji. Really? Yeah, wow. I really like them. I think they're like really powerful singers. Okay. Out here. And of course, yeah, of course. तुमने maximum गाने गाए अपने पापा के साथ. I would like you to listen. We want to hear Perpetual. ये एक इत्तेफाक की बात है कि इसके आवाज में वो इमोशन जो मैं क्रिएट करता था. और शी ऑलवेज मैंने उनको देखा कि कान में हेडफोन लगा के वो मेरा गाना सुनते रहते थे. मेरे को कभी पूछते रहते थे कि डैडी तुम ये हस्की कैसे किया तुमने हस्की कैसे किया ये पूछते रहते हैं. तो देखो कोई भी चीज़ अगर ध्यान से सुन के वही चीज़ वो इंग्लिश गाने में उसको
मिक्स किया, जैसे कि मैंने फॉलो किया था किशोर दा को या मोहम्मद रफी साहब को, मुकेश जी को, हमने उनका अच्छाई को एडॉप्ट करके हमारे गाने में हम उसको मिलाया, तो समथिंग साउंड डिफरेंट एंड नाइस। बट वो भी मेरा कुछ फीलिंग्स है, मेरा कुछ थिंकिंग है जो मैं गाने में यूज़ किया, ये सब चीज़ को ये अच्छी तरह से कैप्चर किया एंड कैप्चर करके उसको उस गाने में मिक्स करते हैं बोल के, इतना छोटे उम्र में। आज मेरा कोई गाने में इतना व्यूअर्स नहीं होता था, मैं देखा, मैं आज 20,000 के ऊपर गाना गा चुका हूँ, 20,000 सॉन्ग्स। अच्छा, आपके साथ एक रिकॉर्ड भी था ना कि आपने एक दिन में कितने गाने गाए? 28 गाने का रिकॉर्ड है गिनीज बुक। कितना कितना? 28 गाने। 28 गाने एक दिन में? ओ माय गॉड, क्या बात है। मैं यही बोल रहा हूँ कि इनका मेरे को भविष्य जो है, फ्यूचर जो है, मैं मेरे को दिख रहा, बिकॉज इनका जो अभी अगला गाने सब आ रहे हैं, जितने भी अभी हम अमेरिका में था, परसों आए हम यहाँ पे, तो अच्छा हुआ कि ये थे साथ में, तो आप लोगों ने ट्रैक कर लिया। अच्छा हुआ, दिस गुड। I want you to come up one song from Perpetual, one song, which is your favorite? Definitely. Which is your favorite? You have to sing that. They're all my favorite, but I think I like Perpetual. What is the album about? Tell me about the album. Well, the meaning behind the word Perpetual is never ending. Okay. And so I wanted to, you know, have the songs, because you know how emotions and feelings are never ending. You know, right. Like falling in love is never ending. A heartbreak is never ending. Yeah. So I try to like come up with these kind of, you know, songs that. And we hope that your career also will be never ending. So yes, absolutely. Your most special song from the album? This song is called Pretty Eyes. Okay. And I really like it because, you know, it's like one of the most lovable songs from all my fans. The fans, they always love this song. So yeah. Go ahead. You know, there have been very, very few Indian kalakar, as you know, jo Hollywood tak pahunche hain ya America tak pahunche hain. Priyanka Chopra, of course, one person who is an actress and singer, has made a mark. How difficult did you find, you know, getting into that market? You know, coming from India, in an Indian background, do you find it's a big challenge, it's very tough? I mean, tell me about that. Of course, it's very tough. You know, not because he's my father, obviously, because you know, no one knows him there. But I had to start my career by myself. Okay. And you know, everyone was like, "Are you not gonna do anything? Because you know, you're like, you know, because mostly like Asian people are not very welcome there. You know, it's always like either white people or black. And for me to like go over there and start a career, and for everyone to like notice me and like me." It was pretty hard, but you know, luckily I had a great teacher with me to, you know, to always support me and to always tell me that, you know, just, you know, do what you love, and that's what I did. You know, I carried on writing. I would write my original songs with my sister, and so yeah, I guess that's how I started. Kumarji, it's so incredible ki, you know, yahan par it's so easy for a father to, you know, promote his daughter in his own homeland, जहाँ पर it's an easy thing, क्योंकि आपने भी एक यहाँ पर एक बहुत बड़ा मकाम हासिल किया, लेकिन आपने अपनी बेटी को अपने दम पे कुछ करने दिया, उसको वो हिम्मत दी, ये काबिल तारीफ बात है। थैंक यू वेरी मच, बिकॉज मेरे को हमेशा से ये था कि बॉलीवुड का हाईएस्ट पीक, हाँ, बहुत कुछ जो होता है एंड तक, हाँ, हमने देख चुका है। तो ये अगर बॉलीवुड में आए हैं तो मेरे को लगता नहीं कि आज हम 20,000 गाना जो गा चुके हैं, हाँ, इससे ज्यादा ये कुछ कर पाएगा, इससे ज्यादा गाना गा पाएगा, क्योंकि आज के सिंगरों में, हाँ, वो बात नहीं बन सकती है कि कोई बोल सकता है कि भाई मैं 10,000 गाना गा चुका हूँ, 15,000 गाना गा चुका हूँ, 20,000 गाना गा चुका हूँ। मैं बोला हमने देख चुका है एंड, बॉलीवुड का एंड तक हमने देख लिया, तुमको अगर मेरे को कुछ दिखाना है तो हॉलीवुड। अच्छा, बाय द वे, यहाँ पर हमने सरसों के खेतों का इंतजाम किया आपके लिए, और यहाँ पर जितने भी लोग हैं जिनकी एक ही फरमाइश है, तुझे देखा तो ये चलिए आगे। आखिर में, बिफोर वी प्रेजेंट यू यू नो टोकन ऑफ अप्रिसिएशन फॉर कमिंग हियर एंड मेकिंग सीरियस खुशियों को की मैराथन सो मेमोरेबल, आई एम सो जेलस कि आपने मेरे पंचमदा के साथ काम किया। यू नो, मैं सोच रहा था कि उनकी जिंदगी में दो बड़े मोड़ आए, और पता है वो दो मोड़ कौन से थे? एक थी जब आराधना और कटी पतंग आई, जिसने उनको और किशोर दा को सुपरस्टार बनाया,
एक उनके करियर में उनके आते हुए और एक उनके जाते हुए, और आते हुए उनके साथ थे किशोर दा और जाते हुए थे कुमार सानू। व्हाट एन इनक्रेडिबल इत्तेफाक। ये तो बहुत ही, मतलब मैं सोचता हूँ कि अगर पंचम दा जिंदा होते ना तो म्यूजिक का ये हालत होता नहीं था आज हम देख रहे हैं। सबको, सब लोग जानते हैं कि व्हाट इज गोइंग ऑन इन द बॉलीवुड इंडस्ट्री। So, and that is why also you stayed away for such a long time. हाँ, मैं तो refuse करता हूँ। मेरा आज भी गाना था recording। हाँ, आज भी recording था। मैं उसको परसों किया, परसों का date में कर दिया। दो दो गाना, तीन तीन गाना आज भी गाता हूँ मैं, but not मेरे kind of गाना होगा तो ही मैं गाऊंगा, and कोई bad lyrics मैं गाऊंगा। Okay। ये मेरा एक उसूल है कि बहुत मुश्किल से मैंने कुमार सानू बना अच्छे अच्छे उर्दू हिंदी सब गा के, तो उसको चंद पैसे के लिए या चंद, अभी मेरे को पाने का कुछ है नहीं, पा लिया सो वो सब फालतू गाना या कमजोर लिरिक्स वाला जो गाना है, ये सब गाना गा के हमको थोड़ा प्रमोशन पाने की कोई इच्छा नहीं। तो जाते जाते, नाउ दिस इज योर चॉइस, वेरी टफ, कुछ ना कहो या एक लड़की को देखा, देख के लिए आपको फिल्म फेयर अवार्ड मिला और एक मेरा बहुत फेवरेट है। थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच, एंड हाउ मच टैलेंट यू हैव, ऑल द बेस्ट। And it's incredible the fact that this entire struggle that you've taken on yourself, not just here but in Hollywood, the very best of luck. And हमारी तरफ से एक छोटा सा memento, please. Once more. Yes, please. पहली बात तो यह है कि मुझे नहीं मालूम था कि आप लोग ऐसा इंतजाम किया मैं तो सिंपल सा कपड़ा पहन के चला आया, अरे लोग देखते होंगे तो अगर ऐसे पहले मालूम होता कि कैमरे के सामने आना पड़ेगा तो मैं थोड़ा सा अच्छा लेकिन आप जानते हैं कि आपकी सादगी में ही आपकी खूबसूरती रही है हमेशा। अच्छा, आपके लिए हमने केक का भी इंतजाम किया, प्लीज केक को, एंड आई वुड जस्ट लाइक यू टू शेयर विद अस, हमने ये जो खुशियों की मैराथन शुरू किया 92.7 MHz, जिससे हम लोगों को खुशियां बांट रहे हैं, और उसी के लिए आज हमने आपको बुलाया। आपको कैसा लगा ये आइडिया? बहुत ही अच्छा लगा, और मुझे यहाँ पे आके, वन सेकंड, मैं आते रहता हूँ यहाँ पे, बट टुडे एक स्पेशल डे इसलिए लग रहा है कि आज साथ में मेरा शैनन है, उसके साथ फर्स्ट टाइम इस इंडस्ट्री में किसी को अगर इंटरव्यू दिया तो वो आप ही है। अरे थैंक यू सो मच, माय प्रिविलेज, माय ऑनर। ओ अच्छा भाई, तो हेलो हेलो, इसका बर्थडे भी आ रहा है ना? बर्थडे नहीं आ रहा है, 16 जून, 16 जून ये हो चुका है। मैराथन 92.7 BFM। थैंक यू सो मच, थैंक यू। कोई आगे चलो, थैंक यू। हमेशा से अच्छा लगता है, आज भी अच्छा लग रहा है कि 92.7 BFM में मैं पसंद करता हूँ कि ऐसा लोगों के साथ रूबरू होने के लिए, तो ये एक बहुत अच्छा माध्यम है जो मीडिया के जरिए हम लोगों से मिलते रहते हैं, बहुत अच्छा लगता है। नहीं ठीक है, बेटी के बारे में बोलना तो कुछ है नहीं, क्योंकि वो गा रही है, बस गाना गा रही है, शी इज़ डूइंग गुड, एंड जो कुछ भी है जब कुछ बनेगा तब हम हमको बताएंगे कि भाई शैनन कुछ बना। जी,
नहीं आई डोंट थिंक सो बिकॉज बॉलीवुड में मेरा एकदम इच्छा ही नहीं है इनको आने का, इसलिए हम हॉलीवुड में ट्राई कर रहे हैं एंड हॉलीवुड में स्ट्रगल कर रहे हैं वो. बॉलीवुड में मेरे को इन लोगों को लाना नहीं है. बॉलीवुड के इनसाइड स्टोरी मुझे मालूम है, किस तरह से क्या होता है, यहाँ सिस्टम क्या है, कैसे क्या है, सब मालूम है मुझे. सो एंड आई डोंट थिंक के यहाँ पे आके कैसे बताऊँ आपको, सारा चीज़ खोल के नहीं बता सकता, लेकिन कुछ चीज़ आपको भी समझ में आ रहा है. यहाँ पे एटलीस्ट 200 सिंगर्स, न्यू सिंगर्स, न्यू कमर सिंगर्स, फीमेल सिंगर्स, दे आर स्ट्रगलिंग. अभी इनको एक और लाके जोड़ने का कोई मतलब नहीं है. व्हाट दे कैन डू, इनका जो टैलेंट है ये आई थिंक हॉलीवुड के लायक है, जो मैंने परख लिया, मैंने देख लिया कि ये हॉलीवुड में गाने लायक सिंगर है. दैट्स वाई मैं चाहता हूँ कि ये स्ट्रगल अगर करे तो बॉम्बे में, बॉलीवुड में ना करके हॉलीवुड में करे तो बेटर रहेगा, क्योंकि बॉलीवुड का जो देखना था मैं देख लिया. सो इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं देख पाएगा. मेरा जो एक ख्वाहिश है कि मैं अपना बच्चे को लाइक विटनी हो या सेलिन हो या मराय कैरी हो, इस तरह के आरियाना हो, इस तरह के कुछ बनते हुए देखूंगा, ये मेरे दिमाग में एक चल रहा है, जो मेरा एक ड्रीम है उसको सक्सेस ये लोग कर रहा है धीरे धीरे. कुमार जी ऐसा तो नहीं लग रहा है कि कहीं ना कहीं आप इंडियन म्यूजिक के एक सुपर स्टार है, एक अच्छे सिंगर है, कहीं ना कहीं आप इंडियन म्यूजिक को जो है नकार रहे हैं? फिलहाल मैं ब्लेम कर रहा हूँ. फिलहाल मैं ब्लेम क्यों कर रहा हूँ ये आपको भी मालूम है. मैं खोल के फिर बताऊँगा. मैं वही बोल रहा हूँ ना, खोल के नहीं बताना चाहता कि जिस तरह के, जिस दिशा में हमारे फिल्म इंडस्ट्री जा रहे, जिस दिशा में, एक चीज़ हुआ करता था, हमने 20,000 गाना गा चुका हूँ. मैं आपको एक आपका क्वेश्चन का जवाब दे रहा हूँ. जब हमारे सामने चार बॉटल भटका या बहुत सारे और ख़राब लिरिक्स है, आप लोगों को मालूम है, इस तरह के जब गाना आता है तो मेरे को ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं हम स्टार लोग जो है ना, हमारा बात छोड़ दीजिए, हम तो स्टार नहीं है, स्टार लोग जो है ना, इनको एक सोशल एक लाइबिलिटीज होता है. एक हर स्टार्स को जिसको लोग फॉलो करते हैं, ऐसे लोगों को ना एक सोशल लाइबिलिटीज होता है. एंड ये सोशल लाइबिलिटीज़ अगर वो पूरा ना करे तो उसका एक बैड इफेक्ट जो है ना उस सोसाइटी में पड़ता है. तो मैं उसका हिस्सेदार नहीं बनना चाहता हूँ कि क्यों हम बैड इफेक्ट्स का, जो हम गुड इफेक्ट्स हमारे ज़िंदगी भर हम छोड़ते हुए आए, हम बैड इफेक्ट्स में क्यों जाए. ये सोच मेरा है कि मैं नहीं एक्सेप्ट करता हूँ कोई भी इस तरह के गाने या कोई भी इंग्लिश गाने का एक लूप चुरा के उसके ऊपर गाना बना के या कोई उस तरह के बीट दे के. दिस इज़ नॉट म्यूज़िक. म्यूज़िक हमारे देश में जो म्यूज़िक हुआ करता था, आपने, हम तो 90s का देखा, उससे पहले आप लोगों ने देखा, उससे पहले हम लोगों भी देखा कि 60s, 70s, 80s, 90s, तो ये जो चल रहा था एक चीज़, वो चीज़ से आज हम लोगों का ये जो दिशा है ये भटक गया, इसलिए मैं ब्लेम करता हूँ. परिवर्तन ही जिंदगी का दूसरा नाम है, परिवर्तन तो होगा. जैसे कि आपने कहा कि चार बोतल और का हमने देखा, उसे मिलियंस ऑफ व्यूअर्स आया, लोग उसे पसंद कर रहे हैं. मिलियंस ऑफ व्यूअर्स सो बिकॉज ऑफ पसंद कर रहे हैं. नहीं नहीं, ये गलत बात है. एक मिनट, इनका क्वेश्चन का जवाब मैं दे दूँ. सुबह से रात तक अगर 500 टाइम आप कोई चैनल में इस गाने को बजाओ, तो आप आखिर में डे एंड में आप गुनगुनाते रहेंगे इस गाने को. ये फीड किया जा रहा है ज़बरदस्ती, इसको हिट नहीं कहते. हिट होता है कि जब 200 चैनल नहीं था, दो चैनल हुआ करता था, डीडी एंड रेडियो में आता था, विविध भारती, ऑल इंडिया रेडियो, तब गाना हिट होता था. तब तो नहीं था, तब लोग पसंद नहीं करते थे. और अगर लोग पसंद करते हैं, जिसके वजह से आज मैं कुमार सानू जिस तरह से जी रहा था, आज भी उस तरह से जी रहा हूँ, मेरे जैसे आदमी एलए में, लॉस एंजलिस में अपना पूरा फैमिली को रख के स्ट्रगल करा रहा हूँ हॉलीवुड में, ये बहुत हिम्मत की बात होती है. तो मैं करा पा रहा हूँ बिकॉज ऑफ मैंने वो जो गाना गा के रखा था ना, उसके वजह से आज भी मैं टाइगर की तरह जी रहा हूँ, जी पा रहा हूँ.
तो आप क्या सोच रहा है कि मैं ये बैड थिंग को ब्लेम ना, ये ब्लेम नहीं है, ये आप जब बोलते हो ना कि जो लोगों ने इसको पसंद किया, लोगों को पसंद कराए जा रहे हैं। या अगर सारा दिन अगर 500 बार आप टेलीविज़न में रोज़ दिखा रहे हो, टीवी खोलते ही ये सब गाना चल रहा है, दिस कोई भी आदमी इस पर एडिक्टेड हो जाएगा, कोई भी आदमी। आप वो क्यों बोल रहे हैं, आप कोई भी एडवर्टाइजमेंट देखिए, सार्फ हो या कोई साबुन हो, कोई सोप हो, लोग उसका भी तो लोग फैन होता है, वो तो करोड़ों का बिजनेस कर रहा है, इसका मतलब क्या सब चीज़ अच्छा होता है? दैट इज़ द थिंग। ओके सर, लास्टली लास्ट क्वेश्चन, जैसे कि आपने बुरे लिरिक्स की बात की, क्योंकि सर आपने भी इससे पहले वो जब आप का एक गाना था सरकारी लोग खटिया, वो भी आपने गाना गाया, फिर सैया मड़ैया, तो वो भी आपने गाया। 20,000 गाने में आप दो गाना खराब निकाला मेरा, सरकारी लोग खटिया नहीं, उस समय जो मैंने गाया था, वो जो गाया था मैंने, वो पिक्चर के डिमांड के लिए वो लोगों ने कराया मेरे को, ठीक है। बट इसमें भी इतना खराब नहीं था जो आज हो रहा है, इतना खराब नहीं था जो आज हो रहा है। उस चार बॉटल वोट का तो कुछ नहीं, अभी जो लिरिक्स आ रहा है आप उसको देखिए सुनिए, मैं तो बोल नहीं पा रहा हूँ आपको, वो तो बहुत दूसरा ट्रैक में जा रहा है, वो बात तो आपको बोल नहीं पा रहा हूँ, वो तो गाना आपने सुना होगा कि नहीं सुना होगा पता नहीं, और अभी जो रिलीज होने वाले हैं वो भयंकर लिरिक्स के साथ रिलीज हो रहे हैं, वो तो मैं बोल ही नहीं पाएंगे कि हम बोल ही नहीं चाहता हम बोलना। आपने घर में, आप एक बात मेरे को बताओ, आप जो क्वेश्चन कर रहे हो, आप कोई भी एक सिनेमा, कोई भी एक फिल्म, वेरी रेयर, कोई भी एक फिल्म आप अपने बच्चे के साथ बैठ के देख सकते हो एक साथ? दिस इज़ द थिंग। आप कोई भी फिल्म क्या, कोई ऐड आप देख नहीं पाए हुए, आप बच्चे के साथ बैठ के अचानक क्या आ जाएगा पता नहीं। तो ये सिचुएशन अभी हो गया, इसके मैं खिलाफ हूँ, इस चीज़ के खिलाफ हूँ। ऐसा नहीं कि गोविंदा का वो सीन जो आप बोल रहा है, वो सीन आप बैठ के आपके घर के सब सदस्यों के साथ बैठ के भी आप इन्जॉय करते हो उस सीन को, क्योंकि वो कॉमेडी के साथ उसको बनाया गया। लेकिन आज जो सिचुएशन है, उस सिचुएशन में यू कैन सी द मूवी विथ योर किड्स और विथ योर पेरेंट्स, यू कैन सी दैट डिफरेंस। या डेफिनेटली यार, आप सभी को दिवाली के बहुत बहुत शुभकामनाएं। दिवाली में पटाखा जरूर जलाइए, लेकिन क्योंकि मैं भी पटाखा जलाता हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं जलाना, थोड़ा बहुत जला के एंजॉय कर लेना, क्योंकि आप जानते हो कि बहुत सारा चीज़ है जो उस चीज़ से हो सकता है जो हम नहीं करते हैं। आप सबको दिवाली मुबारक। Thank you. Thanks. Thank you. Thank you.